कप सिरप रे निशा द्रव्य दिनकु दिन बढ़ी बढ़ी चली कप सिरप निशा कारबार मात्राधिक निशा जोगु यह शरीर पाई मध्य बेस क्षतिकारक पलटि विभिन्न जगार यह कारबार बढ़ी चली बेले अधिकांश युवपीढ़ी यह निशार शिकार होती। एबे बलांगीर जिले में बढ़ी चली कप सिरप निशा कारबार बहुल भाव में बिक्री होछि। कारण अंचल में अपराध मध्य बढ़ुछि। बहु परिमाणर कोरेक्स बाजार को आसवा बंद करने को दाबी होइछि। दिनकु दिन कप सिरप रे निशा द्रव्य बहुल मात्रा रे मिसुथिबा बेले ए निशा द्रव्य नहीं भिन्न भिन्न मादक द्रव्य सब तैयारी होउछि। एथिप्रति रोक लगाइबा बेस जरूरी हो पड़छि। युवक पिला कम बयसर किशोर पिला माने सेमाने कोरेक्स सेवन करुछन। यार उपरे पुलिस विभाग तथा स्वास्थ्य विभाग विशेष भाव में दृष्टि देवार आवश्यकता अच्छी। कोरेक्स जी खाली मेडिसिन दुकान बिक्री होची एटा नहीं से विभिन्न प्रकार छोट मोट पान दुकान चा दुकान एंता जगह मान भी कोरेक्स बिक्री होची। तार पर चढ़ाऊ करी सब सीज करी कार्यानुष्ठान नवार आवश्यकता अच्छी। सकाळ भोर भोर हमको खबर मिलला कि किसी लोग किसी कप सिरप नहीं कि आसुचंती ह्यूज अमाउंट रो। तो पुलिस से खबर पाई तुरंत जाकि जो अंचल में अनलोड हम बोलिकी आम पाखे खबर था तुरंत जाकि से जगह पहुँचला। से बेसीपड़ा अंचल सेठी जिते पुलिस यही पहुँची अलरेडी गाड़ी गुड़ा अनलोड करके पड़ जाइए। तो तापर जो किसी लोग से रुंड होते आ देखिए पुलिस से जगह तुरंत पहुँचला। तो सेठू 3 जन को धरवे काबू कर सक्षम है। बाकी किसी लोग से पड़े आती आमर कप सिरप से सीज होता से इमिडिएटली सेठू एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट को डाके समस्त प्रकार खानतलाइज कर आक्यूज 3 जन को अरेस्ट करागला एवं तापर कप सिरप आमर सीजर करागला। ताको कवर अप करके धरिलु धरला पर कार चेक कला भितर 50टा कप सिरप बाहर था से 43टा आज यूजुआल थिला 7टा यूज कर फॉर्मेशन कर जो थी से टैबलेट मिसई प्लस तापर आईडी लिक्योर 5 लीटर भी बाहरला। तो कप सिरप रे निशा द्रव्य दिनकु दिन बढ़ी चली ये कप सिरप कारबार जहाँ को नहीं बर्तमान चिंता बढ़ुची। से टिटलागढ़ हो सुंदरगढ़ हो बरगढ़ हो सबुठी बर्तमान ये कप सिरप प्रादुर्भाव देखा मिलूँ जहाँफल निशा बेपारी माने सक्रिय होउछंती एवं ये निशा कारबार बढ़ी बढ़ी चली। खासकर युवपीढ़ी यार कबल में पड़ुछंती एवं पुलिस वर्तमान समय गोटे पर गोटे कार्यानुष्ठान भी नौछि। सुंदरगढ़ देवाशीष कवि आम सहित लाइव रोचंती अधिक सूचना पाई। देवाशीष ये कप सिरप निशा द्रव्य कारबार वर्तमान बढ़ी बढ़ी चली सुंदरगढ़ में आप केमती देखती ये केते दूर क्या मिलाई एवं पुलिस या कार्यानुष्ठान भी नौछि। निहाती भाव में देखो सबुठारु बड़ जिनस हूँ बर्तमान कप सिरप किंतु एबे जो केस सामना को आसी कप सिरप सांगरे अधिक निशा बढ़ावा निद बटिका ये सबुठ सांघातिक रही बर्तमान खेल। युवपीढ़ी बर्तमान जो मैंने रोचंती से माने ए निशा द्रव्य जो कि कौन बास्ना हम ना कौन गंध हम ना ता सहित से निशा मिल। तो निहाती भाव में बर्तमान पूरा युवपीढ़ी कप सिरप आड़ को मुहाउंट जदि कहवा काया मेले बर्तमान कप सिरप साम्राज्य सुंदरगढ़ में राउरकेला राजगामपुर आरंभ करी सारा सुंदरगढ़ गाँ को गाँ सप्लाय करा या पूर्व 1300 बोतल सीज करा जहाँ टाउन थाना अंचल रू एवं विभिन्न तलसरा थाना अंचल रू वर्तमान जो चित्र सामना को आसी सबुठारु सांघातिक रही। जितेबाला कि लेफ्रीपड़ा थानार बेलसरा जड़े युवक को विशाल मुंडा को पुलिस गिरफ्त करिछि सेतेबाला जो चित्र सामना को आसी निशा को अधिक करने जो व्यक्ति जनक जितेबाला कप सिरप रे पानी एवं 0.5 जितेबाला निद बटिका मिसेकी लोकों को बिक्री करुथिले ग्लास रे सेतेबाला ए धरा पड़िछन्ति युवक और सेतेबाला ये सांघातिक खेल सामना को आसी गोटिए पर गोटिए अंचल को काया विस्तार करुछि एभली कप सिरप मामला। अन्यपटे पुलिस गिरफ्त करवा जबत करवा घटना मध्य सामना कि सबुठारु बड़ कथा हूँ युवपीढ़ी वर्तमान जो कप सिरप कबलित हो जाती सबुठारु चिंताजनक विषय। केवल निशा या ग्रहण करूना सहित निशा ग्रहण करने गोटे पर गोटे बड़ क्राइम घटाऊँ जहाँ को लेकिन निशासक्त युवक जो क्राइम घटाइबा घटना सुंदरगढ़ धीरे धीरे बढ़ी चलती जहाँ सबुठारु वर्तमान चिंताजनक विषय होती। अन्यपटे जदि आम कह पुलिस एक कार्यानुष्ठान ग्रहण करुच्ची एसपी अध्यक्षतार गोटे
स्वतंत्र टीम गठन करा जायछि सुंदरगढ़ रे जो माने कि एबोली निशा द्रव्य रैकेट को धरिबारे गोटे बड़ पदक्षेप नउचंती से डाटाबेस कलेक्शन करूचंती से माने तकर गोइंदा सूचना अनुसार विभिन्न अंचल को जाई कि कोठी कफ सिरप बिक्री करा जाउछि कोठी ई धड़ा जहर बिक्री करा जाउछि एबोली अनेक विषय गोइंदा खबर अनुसार तकर विभिन्न स्थान रेड करूचंती आ या भितरे पूरा पूरा कफ सिरप मध्ये जबत होउछि एवं जो घटना वर्तमान सामना को आसी लेफ्रीपड़ा थाना ताहा सबुठारु चिंताजनक अछि से युवक को वर्तमान गिरफ्त करिक विशाल मुंडा को कोर्ट चालान करिछि पुलिस तो निहाती भाबरे सुंदरगढ़ रो युवक वर्तमान निशा कबल रहिछंती एवं सबुठारु होउछि ए कफ सिरप तांका पई गोटे चिंता बढ़ै दी ये कोरेक्स भली कफ सिरप प्रथमे तो बेआईन एवं जो निद बटिका एथिरे मिसा जाउछि अधिक निशा बढ़ाइबा पई ताहा कुआ जाउछि जे बिना डाक्टर को प्रेस्क्रिप्शन रे केही व्यवहार करि परिबे नाही एवं मेडिसिन स्टोर मध्य निज मन इच्छा रे ताहा देई परिबे नाही किंतु ता परे भी काहे कि एते मात्रा रे मिलुछि लोकंकु एवं या द्वारा व्यापारी माने निजर कारबार बढ़ाउछंती यार चेर पर्यंत काहे कि वर्तमान पुलिस पहुंची पारने निहाती भाव ये सबुठारु गोटे बड़ चिंताजनक विषय देखंतु कहीं गतकाली जो लेफ्रीपड़ा पुलिस ए घटना पर रेड करथिला से जो कफ सिरप रहितला से कफ सिरप रे ना मैन्युफैक्चरिंग डेट रहितला ना तार बैच नंबर रहितला ना तार एक्सपायरी डेट रहितला तो निहाती भाव एक जो तैयारी होउची तो या पछरे अनेक मात्रा रे जो मेडिसिन दुकानी किछि मेडिसिन दुकानी एथि संपृक्त अछंती जो माने बिहार एवं झारखंड साइड रो ए भली ई चालान करूची चोरा चालान ताको करा जाउची ई कंपनी मानक थ्रो रे चोरा चालान करा जाउची एथि लंबा रैकेट रहिची जोटी मैन्युफैक्चरिंग होची से मध्ये एथि शामिल रहिचंती से माने शामिल रहिचंती अन्य पटे आपण जदी कहिबे एथि किछि फार्मासिस्ट एवं जो आपनकर औषध दुकान मध्ये एथि शामिल रहिचंती ता सहित ताकर जो डिस्ट्रीब्यूट करबा पई विभिन्न स्थान रे एभली चोरा व्यापारी माने रहिचंती जो माने कि वर्तमान कफ सिरप करचंती ताठर देखंतु जते बेले युवक माने वर्तमान कफ सिरप रेगुलरली नबाकू बसिले तांको सेतिरे निशा लागू नाही सेतिरे तांको निशा हो नाही सेति पई सेतिरे ए अल्प्राक्स भलिया 0.5 mg रो सेतिरे निद बटिका मिसा जाउची जते बेले कि ताको आपण कफ सिरप रो निशा कहंतु एवं जते बेले अल्प्राक्स निशा कहंतु सेते बेले सब सीमा सरहद से माने निशा रो क्रॉस करी जाउचंती एवं अनेक क्षेत्र रे समय क्राइम करूचंती कोन करूचंती आवश्यकता वर्तमान समय एवं पुलिस ताकु नै घर घर चढ़ाऊ करिछि जने युवक सुंदरगढ़ रो ताकु मध्ये गिरफ्त करा जाइछि एवं आशा करिबा जे ताठरू अनेक गुरुत्वपूर्ण तथ्य मध्ये पुलिस पाइबो अनेक धन्यवाद अधिक सूचना पाइ देवाशिष।